السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. کیا یہ کفار اس بات کو نہیں دیکھتے کہ آسمان اور زمین پہلے ملے ہوئے تھے، پھر ہم نے الگ کر دیا، اور ہم نے ہر جاندار کو پانی سے زندگی دی؟ کیا یہ ایمان نہیں رکھتے؟ سورہ الانبیاء کی آیت نمبر 30 ہے. اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کے بارے میں بیان کیا، چونکہ یہ اللہ کی ایسی مخلوق ہے آسمان زمین، کہ دنیا میں کہیں بھی کسی سے کہا جائے کہ آسمان دیکھو تمہارے اوپر ہے، زمین نیچے ہے، تو آسمان زمین کا ابتدائی مرحلے کا ذکر کیا کہ کانتا رتقن، یہ دونوں پہلے ملے ہوئے تھے، ففتقناہما، پھر ہم نے دونوں کو الگ کر دیا. اور کتنا دور کر دیا؟ زمین سے آسمان کتنی دوری پر ہے؟ انسان اس بلندی پہ نہیں پہنچ پاتا. چاند، سورج، یہ ستارے، سیارے ہیں. بہت بڑی کامیابی اگر کسی کو ملی تو چاند پر پہنچ گیا، اور اس کے بعد سورج پر پہنچنے کا دعویٰ کرتا ہے. آسمان اور زمین کو اللہ نے دور کر دیا، پھر ایک آسمان سے دوسرے آسمان کی دوری کو بھی اللہ نے اتنی کر دیا کہ انسان کے بس کی بات نہیں کہ اسے طے کر سکے، 500 سال کی دوری ہے. پھر دوسرے آسمان سے تیسرے آسمان کی دوری 500 سال ہے، تیسرے سے چوتھے کی دوری 500 سال ہے، چوتھے سے پانچویں کی، پانچویں سے چھٹے کی، چھٹے سے ساتویں کی دوری 500 سال ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین کا عرش ہے. لیکن آسمان اور زمین پہلے ملے ہوئے تھے، یعنی آسمان اوپر نہیں تھا. جب دنیا بسانا ہوا اللہ تعالیٰ کو، تو پھر آسمان کو اوپر کیا اور زمین کو آباد کیا، اور زمین انسانوں کے لیے ہموار کی. ففتقناہما، پھر فرمایا کہ وجعلنا من الماء کل شیء حی، اور پھر ہم نے ہر جاندار کو پانی سے پیدا کیا، یا ہر جاندار کو پانی سے زندگی دی. پھر یہ ایمان کیوں نہیں لاتے؟ دنیا میں کوئی ایسی نعمت نہیں ہے جو بغیر پانی کے باقی رہے، بغیر پانی کے وہ زندہ رہے. انسان بے پانی کے زندہ نہیں رہ سکتا، جانور بغیر پانی کے نہیں زندہ رہ سکتا، چرندے، پرندے، حیوانات، درخت، پھل، فروٹ، کھیتیاں، یہ عمارت، یہ بلڈنگیں، کوئی چیز بغیر پانی کے تیار ہوگی؟ سب سے قیمتی نعمت اس زمین پہ اللہ نے جو عطا کی انسانوں کو کھانے پینے کی نعمتوں میں، پانی ہے. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. آخر میں کیا ہے کہ اس دن تم نعمتوں کے بارے میں پوچھے جاؤ گے. علامہ ابن کثیر نے لکھا ہے کہ نعمتوں میں بہترین اور سب سے عظیم نعمت انسان کے لیے پانی ہے، پینے کا ٹھنڈا پانی، جو سخت پیاس کے وقت آدمی کو ملتا ہے. پانی، میری گفتگو پانی سے جڑی ہے. پانی انسان کی بنیادی ضرورت ہے. کہتے ہیں نا کہ جل ہی جیون ہے، جل ہی زندگی ہے. پانی کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا. اور یہ اتنی بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی نعمت ہے کہ قیامت کے دن اس نعمت کا خصوصی حساب ہوگا. اس لیے بعض اہل علم نے لکھا کہ اگر انسان دریا کے کنارے پانی استعمال کر رہا ہے، چاہے وضو کرے، غسل کرے، کپڑا دھلے، اور اس میں بھی فضول خرچی کرے، تو اس کا بھی اسے حساب کتاب دینا ہوگا. آج جس سہولت سے ہمیں پانی مل جاتا ہے، پہلے یہ سہولت نہیں تھی.
लोग दूर दराज का सफर करके पानी लाते थे, कुएं में से पानी भरते, बर्तन में मटके में पानी भर के लाते थे। बाज दफा ऐसे वाकयात हैं सही बुखारी के हदीस में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक औरत रास्ते में मिली, सफर में गजबे से लौटते हुए पानी ला रही थी। पूछा कहाँ से ला रही हो पानी, कहा यहाँ से 24 घंटे की दूरी पर पानी है। इस तरह लोग पानी हासिल करते थे। 50-60 साल पहले जो लोग बंबई में आए होंगे तो दूर कुएं से बावड़ी से पानी लेकर के आते थे, मटके में भर करके मशकीजे में। और पानी आज भी कुछ इलाकों में, ये कुरला की खूबी है, खसूसियत है बंबई में, कुरला साकिना का, कि नशेबी एरिया है, यहाँ पानी नहीं जाता, ख़ास तौर से हमारा पाइप रोड LIGMIG, लेकिन बंबई के दूसरे इलाकों में आज भी पानी एक महदूद वक्त में आता है, 1 घंटा आएगा, 2 घंटा आएगा। उनसे पूछे कितनी कीमती चीज़ है पानी। पानी अल्लाह की बड़ी नेमत है, जितनी मशक्क़त से नेमत हासिल होती थी पहले, आज उतनी आसानी से ये नेमत मिल जाती है। पहले लोग अपने जैसे होते ना, बड़े बड़े लोग, ये बड़ी बड़ी बिल्डिंग, बड़े बड़े टावर की जिंदगी, कोई जिंदगी रहेगी? पानी और लाइट दो चीज खत्म हो जाए तो आप चाहे 50 मंजिले के टावर में रहे, आप पीने के लिए नीचे आएंगे, अंधेरे में कैसे रहेंगे, ऊपर कैसे चढ़ेंगे? तो अल्लाह की नेमतों को बंदा हमेशा याद करे। तुम मलतुसअलुन्नयौमइज़िन अनिन्नईम। यहाँ दो वाक़े मिसाल के तौर पे पेश करता हूँ। पहला वाक़या खलीफा हारून रशीद के बारे में आता है कि एक मरतबा वो बाहर निकले शहर से शिकार के लिए और उन्हें प्यास लगी। प्यास लगी तो पीने के लिए पानी मंगवाया, और पानी पीने के लिए जब हाथ में गिलास लिया और होंठ तक ले गए तो उनसे उनके वजीर ने सवाल किया कि आप ये बताइए कि अगर आपको सख्त प्यास लगी हो और पानी न मिले, उस पानी के बदले आपकी जान चली जाएगी। भाई किसी को प्यास लगी है, हलक सूख गया, तो आधा गिलास पानी न मिले तो मर नहीं जाएगा? कहा अगर ऐसी पोजीशन में आप आ जाएं, ख़ास तौर से शहर से बाहर आप जाकर देखिए जहाँ लाइट न हो, पानी न हो, नल न हो, कुआं न हो, तब आदमी समझ पाएगा कि क्या नेमत है पानी की। तो कहा कि अपनी जान बचाने के लिए जो पानी पाएंगे तो उस शख्स को क्या इनाम देंगे? कहा उसको मैं अपनी आधी सल्तनत दे दूंगा। पानी जब पीने लगे, कहा एक सवाल का और जवाब दे दीजिए। कहा वो क्या है? कहा ये पानी जो आप पी रहे हैं, अगर ये पानी आपके पेट में रुक जाए, पानी पेशाब के जरिए, पसीने के जरिए बाहर ना आए, तो जाहिर सी बात है फिर भी आदमी बीमार पड़ के मर जाएगा। तो कहा ऐसी सूरत में उस पानी को जिस्म से बाहर निकालने के लिए क्या इनाम देंगे? क्योंकि यहां भी आपकी जान जा रही है, वहां प्यासे जा रही है, यहां वही पानी जिस्म में जमा होगा तब जाएगी। ये जो बेचारे मरीज होते हैं ना, डायलिसिस वगैरह वाले, पूछिए कि पानी जमा होता है जिस्म में, कितनी परेशानी होती है, फिर डायलिसिस के जरिए फिर पानी निकालते हैं, खून फिल्टर करते हैं, जिसके जो पड़ जाता है बीमार, उससे पूछे कितनी बड़ी मुसीबत है। अल्लाह ताला हम तमाम को इस तरह की मुसीबतों से बचाए, और जो लोग इस मुसीबत में, बीमारी में मुब्तला हैं, उनको जल्द अज जल्द शिफाए कामिल आजिल अता फरमाए, आमीन। तो वजीर ने सवाल किया कि इस पानी को जिस्म से निकालने के लिए क्या कीमत देंगे? तो कहा उसको मैं अपनी आधी सल्तनत दे दूंगा। तो कहा कि अल्लाह की नेमतों में से एक गिलास पानी इतनी कीमती चीज़ है कि आपकी पूरी सल्तनत उसके आगे कुछ नहीं है। और खलीफा हारून रशीद की सल्तनत हिंदुस्तान जैसे 5 हिंदुस्तान के बराबर थी, पूरा इराक, ईरान, मिस्र, फिलिस्तीन, शाम, सूरिया, ये पूरा एरिया खित्ता उनका, उनकी सल्तनत का था। और वो जो नहरे जुबैदा है ना, जो उनकी बीवी हारून रशीद की खुदवाया था, इराक से लेके मक्का तक जाने के रास्ते में नहर खुदवाया था कि हाजियों को पानी की कमी ना हो। अब जंगल में पहाड़ों के बीच पानी की नहर खोदवाना ये बहुत आसान काम नहीं था, लेकिन हारून रशीद की बीवी जुबैदा ने ये काम भी किया। और नहर के किनारे किनारे थोड़े थोड़े फासले पर कुएं खोदवाए, जानवरों के पीने का पानी अलग, इंसानों के पीने का पानी अलग। तो पानी इतनी बड़ी नेमत है। बाज दफ़ा बिल्डिंगों में पानी नहीं आता, हॉस्टलों में पानी नहीं आता, हंगामा हो जाता है, एहतजाज हो जाता है, लोग रोड पर आ जाते हैं,
पानी के लिए माफिया एक गोविंदी आपके करीब में इलाका है, कहते हो पानी का बाकायदा माफिया एक ग्रुप चलता है, पानी पे कब्जा रहता है उसका। और जो लोग रहते हैं हालात को जानते होंगे, एक वाकया मदीना यूनिवर्सिटी का मौजूद है। ये 16 और 31 जुलाई 2019 का जरीदा तर्जुमान जो मरकजी जमीयत अहले हदीस हिंद का माहना हमारा 15 रोज़ा पर्चा है, ये वो शुमारा है। इसी को मैं देख रहा था, शेख असद आज़मी साहब अल्लाह उनको अपनी अमान में रखे, बड़े अच्छे आलिम हिंदुस्तान के, उन्होंने लिखा अपने ज़माने का एक वाक़या कि पढ़ रहे थे तो हॉस्टल में अक्सर बेशतर पानी बंद हो जाता था, तलबा बेचारे परेशान होंगे, गुसल करना, नहाना, वजू करना। एक मर तो ऐसा हुआ कि यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर के साथ तलबा का प्रोग्राम था, तो अब वाइस चांसलर है, स्टूडेंट हैं, तो सबसे पहले अपनी डिमांड रखेंगे कि ये चीज़ कम है। पानी का जिक्र किया कि पानी कम हो जाता है, हमें परेशानी होती है, तो वाइस चांसलर ने कितना हकीमाना जुमला कहा, और चूंकि इस तरह की पोस्टों पे बड़े लोग रहते भी हैं, पढ़े लिखे दिमाग के लोग, कहा कि ऐसा है कि अगर हमारे तलबा और स्टूडेंट पानी उसी तरह खर्च करें जिस तरह हम अपनी जेब से पैसा खर्च करते हैं तो पानी कभी कम नहीं होगा। पैसा कितना गौर व फिक्र के बाद खर्च करते हैं कि आदमी का महीना इसे पूरा होगा, 15 दिन पूरा होगा, कहा कभी पानी कम नहीं होगा। तो ये उनका हकीमाना जवाब था तलबा को कंट्रोल करने का। आज 5-स्टार होटलों में उतना पानी बहा दिया जाता है जितने से छोटे मोटे शहर या गांव की ज़रूरतें पूरी हो सकती हैं। पानी को बेतहाशा लोग खर्च कर देते हैं, समरसेबुल की बोरिंग है बाद जगहों पे, देहातों तक में पानी चल रहा है, लाइट है, चल रहा है, और जो है फजूल तौर से गिर रहा है। उसी तरह से बिल्डिंगों में पानी आ रहा है, लोग ज़ाय कर रहे हैं। तो पानी अल्लाह की नेमत है, क़यामत के दिन सबसे जो बड़ी नेमत जिसके बारे में सवाल होगा, ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ। चूंकि पानी को मुफ्त में आदमी पाता है, पानी के बारे में तसव्वुर नहीं था कि पैसा लगेगा। 30-40 साल पहले आदमी सोच नहीं सकता था कि बोतल में बम्बई में और हिंदुस्तान में हम पानी पियेंगे। ये सब टेक्नोलॉजी और तरक्की बाद की है, मुफ्त की चीज़ की कदर नहीं होती। हवा जैसे मुफ्त में मिलती है तो हवा की कदर नहीं होती। इसीलिए किसी शख्स के बारे में है ना कि उसको जैसे ऑक्सीजन वगैरह की कमी होती है, हार्ट वगैरह में जो 2-4 मसाइल आते हैं, तो वो एक शख्स ICU में दाखिल किया गया और जब निकला तो उसकी बिल जो भी रही हो 10-20-50 हज़ार रुपया, तो कहा कि इतनी देर के लिए ये बिल है, मेरा रब मुझे हवाएं फ्री में देता है, पानी फ्री में देता है, रोशनी फ्री में देता है, मुझे तो अपने रब का कसरत से शुक्रिया अदा करना चाहिए। तो इस नेमत का जिक्र करने का मकसद कि हम पानी में फजूल खर्ची ना करें, अपने रब की वो नेमतें जो मामूली है जिसको बंदा अहमियत नहीं देता, उन नेमतों को अहमियत दें। और अल्लाह ने जो फरमाया कि ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, उस दिन तुमसे नेमतों के बारे में सवाल किया जाएगा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें इसराफ और फजूल खर्ची से बचाए, हमें इल्म नाफ़े अता फरमाए और अमल साले की तौफीक बख्शे। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाईन। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का ज़रिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।